हर साल बिहार में क्यों आती है बाढ़? हमारे देश का राज्य बिहार एक ऐसा राज्य है जहां बारिश के आते ही लोग परेशानी से घिर जाते हैं। दरअसल यहां पर लूनी नदी हर साल बाढ़ का कारण बनती है, जिसकी वजह से यहां का करीब 73% हिस्सा बाढ़ से प्रभावित है। इसमें हर साल बाढ़ आने का सबसे बड़ा कारण है नेपाल से आने वाला पानी। वहीं पानी की निकासी न होना और पानी के साथ गाद का आना भी बाढ़ आने की सबसे बड़ी वजह बनती है। देश दुनिया की सभी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए आचरण न्यूज से। आचरण न्यूज, हर कदम आपके साथ।